दोस्तों आपको बढ़िया सा फैन लेना है बीएलडीसी फैन। बीएलडीसी फैन बहुत सारे कंपनी मेक करते हैं। तो आपको कैसे पता चलेगा कौन सा बढ़िया है? तो आप वीडियो देखते हो, बहुत सारे वीडियो आता है। ये जो फैन है एटम बाग बहुत ही अच्छे हैं। तो आप ऐसे बाहर से देख के कैसे पता करोगे फैन के अंदर जो फिटिंग है वो सही है? तो इसके बारे में आपको ज़्यादा जानकारी नहीं मिलते हैं। सभी को वीडियो बनाना है, व्यूज़ पाना है, तो आपको ऐसे वीडियो देते हैं। आप जब फैन खरीदते हो कंपनी तो वारंटी देते हैं, 3 साल के लिए आप यूज़ करते हो, उसके बाद फेंक के नया खरीद लेंगे। ऐसे जो सोच रखते हैं उनके लिए ऐसे टाइप वीडियो सही होता है। जो अमीर नहीं है, शौक होता है एक बढ़िया सा फैन खरीदने के लिए, वो एक फ़ैन खरीद रहे हैं तो फैन तो खरीदते हैं 3 साल के लिए, 2 साल के लिए नहीं है, उसको 5 साल नहीं तो 10 साल उसको यूज़ करना है। उसके अंदर फिटिंग बढ़िया होंगे तो बढ़िया से चलेगा। फैन के अंदर 2 अलग मैग्नेट यूज़ करते हैं। ये जो न्यूटोनियम मैग्नेट होता है बहुत ही पावरफुल होता है। ऐसे मैग्नेट आपको इलेक्ट्रिक बाइक्स, इलेक्ट्रिक साइकिल, इलेक्ट्रिक कार, उसमें जो बीएलडीसी मोटर यूज़ करते हैं, ई रिक्शा के अंदर भी ऐसे बीएलडीसी मोटर के अंदर ऐसे मैग्नेट यूज़ करते हैं। जो आप ड्रोन कैमरा को यूज़ करते हो उसके अंदर जो मोटर है उसके अंदर भी ऐसे मैग्नेट यूज़ करते हैं। फैन में आपको एक अलग मैग्नेट यूज़ करते हैं। ऐसे मैग्नेट यूज़ क्यों करते हैं? प्राइस को लो करने के लिए। कुछ कुछ कंपनी फैन में कुछ लो क्वालिटी स्पेयर पार्ट्स फिटिंग करते हैं। क्वालिटी लो करने के बाद फैन का जो प्राइस है ना कम हो जाता है। आपको लगता है एटम बाग ने महंगा कर लिया। महंगा करने का कारण क्या है किसी को पता नहीं है। इसमें भी कुछ ना कुछ कमियां आपको देखने को मिलते। पहले फैन के अंदर कमियां था, उसमें कुछ सुधार भी किए हैं। इस वीडियो में सभी कुछ जानकारी आपके साथ शेयर करते हैं। ऐसे फैन के अंदर ऐसे टाइप मैग्नेट और उसके अंदर ऐसे फिटिंग बनाया है। दूसरे फैन में आपको 2 बैरिंग देखने को मिलते थे, एक नीचे एक ऊपर होता था। इसमें 2 बैरिंग आपको एक साइड में दिए हैं। ऐसे फिटिंग क्यों अच्छा होता है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे इस वीडियो में। दूसरे जो मैग्नेट होता है आर्क फ्राइड, ये मैग्नेट आपको जो साउंड बॉक्स आप यूज़ करते हो उसके स्पीकर जो होता है ना उसके अंदर ऐसे मैग्नेट देखने को मिलते हैं। डीसी जो मोटर होता है उसके अंदर भी ऐसे मैग्नेट यूज़ देखने को मिलते हैं। ऐसे टाइप मैग्नेट बहुत ही आपको लो प्राइस में मिल जाते हैं। तो उसके अंदर ऐसे डैमेज प्रॉब्लम देखने को मिलेंगे। तो आपको कैसे पता चलेगा कौन सा फैन के अंदर ऐसे मैग्नेट और ऐसे मैग्नेट आपको देखने को मिलेंगे? तो बाहर से तो कुछ भी फैन के अंदर ऐसे मैग्नेट के बारे में वीडियो देखने को नहीं मिलेंगे, कंपनी भी नहीं बताते। तो आप और एक चीज़, फैन के अंदर कॉयल, कॉपर कॉयल है, एल्यूमिनियम कॉयल है, वो भी कंपनी जानकारी नहीं देते हैं। आपको कैसे पता चलेगा? तो आपको ऐसे जो फैंस वीडियो को बनाते हैं अंदर ओपन करके फैन का कॉपर वाइंडिंग है, एल्यूमिनियम है, उसके जानकारी देते हैं। मैग्नेट कैसे फिटिंग है ऐसे जानकारी देते हैं। ऐसे वीडियो देखने के बाद आपको फैन को खरीदना है। किसी में बातें में आके वीडियो ज़्यादा व्यूज़ है उसका बातें सुन के कुछ भी फ़ैन मत खरीदना, नहीं तो आपके साथ भी ऐसे प्रॉब्लम होंगे। देखिए ये जो फ़ैन है बाहर से आपको देख के पता चल रहा है उसमें मैग्नेट आपको आर्क फेराइड मैग्नेट इसमें यूज़ किए हैं। तो ये मैग्नेट उतना बढ़िया नहीं होता है। सभी आप इलेक्ट्रिक कार्स, बाइक, साइकिल के अंदर जो मैग्नेट फिटिंग होता है बढ़िया होता है। तो क्यों ऐसे मैग्नेट को यूज़ किए? बढ़िया से चलने के लिए। फैन के अंदर ऐसे मैग्नेट क्यों यूज़ किया है? लाइट क्यों किया है? तो आपको लगता है अच्छे है, अच्छे नहीं है। अच्छे होता तो साइकिल, कार उसके अंदर क्यों फिटिंग नहीं है? तो आप सोचना, आपके लिए छोड़ते हैं। आपको हम जानकारी के लिए ये वीडियो शेयर कर रहे हैं। तो आपको एक अच्छे फ़ैन लेना है तो न्यूटोनियम मैग्नेट जिस फैन के अंदर फिटिंग होता है ऐसे फैन आपको खरीदना है। बढ़िया से चला पाओगे, बढ़िया से चलेंगे। एटम बार कंपनी का अंदर तीनों फैन के अंदर ही ऐसे मैग्नेट फिटिंग देखने को मिले हैं। आपको वीडियो भी मिल जाएंगे, आपके साथ हम शेयर करेंगे। आप पूरा वीडियो को देखना, उसके अंदर भी कमियां हैं उसको भी ठीक किए हैं। सभी जानकारी इस वीडियो में हम देंगे। ऐसे वीडियो हम नहीं बनाते, मैं पावर टूल्स रिपेयरिंग करते हैं उसके बारे में बहुत सारे वीडियो में शेयर किए हैं। फैन के लिए मैंने ये वीडियो क्यों शेयर किए, इसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स है। बहुत सारे ऐसे वीडियो है जो आपको अच्छे चीज़ को नहीं दिखाते हैं, ऐसे कुछ दिखाते हैं तो आप समझ नहीं पाते हो।
ये जो कंपनी है नया कुछ खोज की है, नया को अपनाना है, उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स थे उसको ठीक किए। फैन में दो अलग अलग बैरिंग का फिटिंग्स देखने को मिलते हैं आपको 1 2। तो 1 जो है ना ये एटमबर्ग कंपनी है, फैन के अंदर ऐसे फिटिंग देखने को मिलते हैं। दूसरे जो 2 है ना, पुराना जो भी फैन आप यूज़ कर रहे हो, आपका घर में जो भी फैन है उसके अंदर ऐसे फिटिंग देखने को मिलते हैं। ऐसे जो ओल्ड फैन है उसके अंदर आपको बैरिंग फिटिंग कैसे देखने को मिलते हैं, 2 बैरिंग होते हैं, एक नीचे रहता है एक ऊपर रहता है। नीचे वाला बैरिंग कभी कभार स्प्रिंग के साथ फिटिंग रहते हैं, इसमें भी काटिंग प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं। आपने देखे हैं उसमें कभी कभार प्ले होने की वजह से फैन जब भी मूव करते हैं साउंड करते हैं, हीट होता है, ऑयल डैमेज प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं। तो दोनों फैन ऐसे ही देखने को मिलते हैं, बीएलडीसी फैन भी ऐसे मिलते हैं, नॉर्मल सा फैन भी ऐसे देखने को मिलते हैं। उसमें अंतर क्या होता है, बीएलडीसी फैन नॉर्मल फैन, बीएलडीसी फैन के अंदर आपको कॉइल मैग्नेट पीसीबी देखने को मिलते हैं। नॉर्मल फैन के अंदर कॉइल रोटर एल्यूमिनियम वाला रोटर आपको कैपेसिटर फिटिंग देखने को मिलते हैं। दोनों में आपको ये 2 अंतर देखने को मिलते हैं। जो बीएलडीसी फैन है उसमें आपको कैपेसिटर देखने को नहीं मिलते हैं। तो जो किट होता है बीएलडीसी किट इसमें फिटिंग है, नॉर्मल फैन में फिटिंग है। तो इस वीडियो आपके साथ शेयर करते आप समझ पाओगे। बीएलडीसी किट तो नॉर्मल फैन के अंदर भी आप फिटिंग करके चला सकते हो, ऐसे चलाने पर बढ़िया से नहीं चलेंगे। तो कंपनी बीएलडीसी फैन को हल्के बनाया है, बढ़िया से मूव कर सके। तो आपके फैन जो होते हैं ना उसके वेट अलग अलग होते हैं, तो आपको पता नहीं चलते हैं उसके वेट कैसे है। तो आप जो भी फैन उसके अंदर फिटिंग करते हो बढ़िया से चलते नहीं है, इसके अंदर वारंटी भी नहीं मिलते। तो अपने रिस्क में आपको फिटिंग करना है, कुछ भी डैमेज होंगे तो आपको अपने पैसा से उसको रिपेयर करना है, नहीं तो पीसीबी डैमेज होंगे तो पीसीबी को आपको नया चेंज करना है, कॉइल डैमेज होंगे तो आपको बाइंडिंग करना है। तो आप कंपनी वाला खरीदेंगे तो उसमें वारंटी मिलते हैं 2 साल नहीं तो 3 साल के वारंटी मिलते हैं। हमेशा आपको कंपनी वाला ऐसे किट को खरीदना है। जो भी शॉप ऐसे फिटिंग करते हैं ना आपको झूठ बोलते हैं, तो उसमें वारंटी नहीं होता है। जो सच है आपके साथ वही शेयर कर रहे हैं, आप शॉप में जाके भी पूछ सकते हो, उसमें वारंटी नहीं होता है। तो हमेशा आपको एक बढ़िया सा फैन खरीदना है, वारंटी मिलेंगे, बढ़िया से चला पाओगे। जो रियल है वही शेयर कर रहे हैं, मेरे जो वीडियो होता है रियल होता है, झूठ नहीं होता है। मैं एक मैकेनिक हो, जो भी प्रॉब्लम्स होता है आपके साथ शेयर करते हैं। ऐसे किट मिलते हैं, एक नॉर्मल मैग्नेट होता है, उसके ऊपर ही आपको ऐसे कुछ फिटिंग देखने को मिलते हैं। आपको कॉइल ऐसे दिए जाते हैं, सभी कुछ आपको फिट करना है। मार्केट में जो नॉर्मल सा बीएलडीसी किट मिलते हैं उसको आप फिटिंग करोगे तो उसमें वारंटी नहीं मिलेंगे, प्रॉब्लम्स होंगे तो उसमें कुछ भी वारंटी नहीं मिलेंगे, आप बढ़िया से चला नहीं पाओगे। तो ऐसे नॉर्मल फैन के अंदर आप बीएलडीसी किट फिटिंग जब करोगे, बीएलडीसी किट थोड़ा लाइट बनाए जाते हैं। जो भी आप बीएलडीसी फैन खरीदते हो उसके अंदर जो फिटिंग्स है बहुत ही लाइट आपको देखने को मिलते हैं। दूसरे जो फैन होता है घर में जो आपके पास फैन है बहुत ही ज़्यादा वेटफुल होता है। तो आपको हमेशा एक बढ़िया सा बीएलडीसी नया फैन खरीद के यूज़ करना है, उसमें वारंटी मिलेंगे, कुछ भी प्रॉब्लम्स देखने को नहीं मिलते। नॉर्मल जो फैन होता है उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम्स होता है, तो इसमें ऐसे कुछ फिटिंग आपको देखने को मिलते हैं। तो इसमें जो स्टेटर है, स्टेटर के ऊपर जो सैप फिटिंग होता है उसमें ऐसे स्प्रिंग फिटिंग होने की वजह से उसमें प्ले प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं। प्ले प्रॉब्लम, फैन जब भी मूव करते बहुत ज़्यादा साउंड आपको देखने को मिलते हैं। कभी कभार बहुत ज़्यादा साउंड करने पर ज़्यादा हीट होता है, हीट ज़्यादा होने की वजह से कॉयल का जो पेपर है ना डैमेज हो जाता है, तो कॉयल बॉडी करंट आता है, शॉक भी लगते हैं। तो आप तो पता नहीं करते हो, उसमें कभी कभार चिंगारी भी फेंकते हैं जहाँ पे फैन लोहे के साथ टच होता है, तो इसमें ऐसे कट बन जाते हैं। तो पुराना सा जो फैन है ओल्ड मॉडल उसमें ऐसे प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं। तो अभी जो नया फैन आया है एटमबर्ग कंपनी का, उसमें फिटिंग आपको नया देखने को मिलते हैं। नीचे कुछ भी बैरिंग फिटिंग्स नहीं है, 2 बैरिंग फिटिंग्स आपको ऊपर और देखने को मिलते हैं। तो बढ़िया सा आपको फैन लेना है तो ओल्ड मॉडल वाला फैन आपको नहीं खरीदना है। आप एक फैन ले रहे हो, बीएलडीसी तो है, उसके अंदर फिटिंग पहले जैसा ही है, प्रॉब्लम्स पहले जैसा ही देखने को मिलेंगे, ऐसे जानकारी आपको कोई शेयर नहीं करेगा। तो आपको ऐसे वीडियो शेयर करेंगे जिसमें व्यूज़ होंगे, पैसा ज़्यादा कमाई होंगे। तो बाद में जो प्रॉब्लम्स होता है उसके बारे में एक भी वीडियो नहीं है। तो आप जो फैन ले रहे हो
तो उसके अंदर बाहर से देख के कुछ भी पता नहीं चलेगा, अंदर झांक के देखना है। पावर टूल्स मशीन हम जो रिपेयर करते हैं उसके बारे में बहुत सारे जानकारी मिलते हैं। कंपनी एक ऐसे स्केच देते हैं कैसे फिटिंग होता है, उसके बारे में जानकारी होता है, फैन के अंदर नहीं होता है। कैसे फिटिंग होता है वो आप देख नहीं पाओगे। तो आपको कैसे पता करना है? आपको एक बढ़िया सा फैन खरीदना है, तो आप कैसे जानोगे कौन सा फैन अच्छे है? तो आप जो वीडियो देखते हो ना, बाहर से सभी अच्छे बोलते हैं, उसके अंदर फिटिंग अच्छे है, वाट अच्छे है, सब कुछ अच्छे है, बाहर से देखने भी अच्छे है, अंदर झांक के कैसे पता करोगे? तो इसके लिए जो फैंस ऐसे वीडियो बनाते हैं ना, तो उसका वीडियो थोड़ा देखना, कोशिश करना, वो अपने रिक से आपको बढ़िया फैन के बारे में रिव्यू वीडियो देते हैं। उसके अंदर व्यूज़ बहुत ही कम देखने को मिलते हैं, फिर भी आपको देखना है, अच्छे फैन खरीदना है। तो ऐसे वीडियो में मेक नहीं करता हूँ, प्रॉब्लम्स था इसलिए मैं वीडियो बनाया है। दूसरे वीडियो हम नहीं बनाएंगे, क्यों? मेरे फैन का काम नहीं होता है, मेरे जो भी फैंस है ऐसे वीडियो देखना पसंद भी नहीं करते, बहुत ही कम देखेंगे। तो आपके लिए मैं ये वीडियो शेयर कर रहा हूँ। तो आपको एक बढ़िया सा फैन खरीदना है, BLDC फैन खरीदना है। आपको अभी के डेट में एटम बग कंपनी का फैन बढ़िया देखने को मिलेंगे, उसमें कॉपर कॉयल होते हैं। दूसरे फैन के अंदर आपको कॉपर कॉयल नहीं, एल्यूमिनियम कॉयल देखने को मिलते हैं। आप वीडियो सर्च करके देख सकते हो। आप ओरिएंट देख लेना, कॉम्पटन देख लेना, एटम बग भी देखना, दूसरे फैन भी देखना। जो भी फैन ओपन करके उसमें जो कॉयल बाइंडिंग है उसको स्केचेस करके आपके साथ वीडियो शेयर करते हैं। ऐसे जो भी फैन वीडियो बनाते हैं, हम दिल से उसको धन्यवाद कहता हूँ। वो ऐसे काम सभी के लिए करे, मेरे तरफ से प्यार रहेंगे, क्यों मैं भी ऐसे वीडियो बनाता हूँ। मशीन ओपन करके उसके बारे में सब कुछ जानकारी शेयर करता हूँ। जो भी फैन खरीद रहे हैं उसको सही जानकारी हमेशा मिलता रहे। तो व्यूज़ पाने के लिए हम कुछ भी वीडियो नहीं बनाते हैं। मेरे बात का विश्वास नहीं होता है, मेरे जो पावर टूल्स रिपेयरिंग वीडियो है आप ओपन करके देख सकते हो। मैंने बहुत सारे मशीन रिपेयर किए हैं। मैंने कुछ वीडियो ऐसे है जो चाइनीज़ मशीन था, अभी मेरे पास नहीं मिल रहा है, रिपेयरिंग नहीं हो रहा है, तो उनका वीडियो भी मैंने लॉक करके रखे है, उसका वीडियो भी शेयर किया था। ऐसे बहुत सारे वीडियो मैंने डिलीट ही कर दिया, बहुत ज़्यादा व्यूज़ था फिर भी मैंने डिलीट किया। क्यों? पहले मेरे को लगा वो मशीन बढ़िया था, चाइनीज़ मशीन है, बढ़िया से दे रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम्स नहीं होंगे। तो अभी उसमें प्रॉब्लम्स देखने को मिलते हैं, इसलिए मैंने कंपनी वाला सामान सेल कर रहा हूँ, सभी को जानकारी शेयर कर रहा हूँ। बहुत सारे वीडियो आपको देखने को मिलते हैं, मैं सच्ची जानकारी को हमेशा शेयर करता हूँ। ये जो फैन है इसके अंदर भी एक प्रॉब्लम्स है। क्या प्रॉब्लम है आपके साथ शेयर करते हैं। इसमें जो फाइबर यूज़ किया है ना, फाइबर थोड़ा सा लाइट है, कभी कभार ऐसे टूट जाता है। ऐसे तो टूटता नहीं है, आप ऑनलाइन पे जब खरीदते हो, जब लेके आता है ना, तो कभी कभार टक्कर होने से ऐसे टूट जाता है। आप शॉप से खरीदते तो तब ऐसे प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलते हैं। तो कभी कभार आपको लगता है इसमें लाइट दे दिया, तो फाइबर यूज़ किया है, लाइट किया है, तो फाइबर यूज़ क्यों किया है? नीचे आपको क्या देखते हो? सेंसर देखने को मिलते हैं, रिमोट से आप उसमें उसको यूज़ करते हो, रिमोट बढ़िया से काम हो जाए। तो इसमें मेटल यूज़ करेंगे तो रिमोट का जो सेंसर है ना, बढ़िया से काम नहीं होंगे, इसलिए ऐसे कुछ फाइबर को यूज़ किया है। लाइट हो तो लाइट होंगे तो इसमें सेंसर बढ़िया से आर पार फाइबर का चला जाए, तब बढ़िया से अब रिमोट काम करेंगे। तो इसके लिए कंपनी उसमें लाइट एक फाइबर यूज़ किए हैं। तो लाइट होने की वजह से उसमें डैमेजेस होते हैं, तो उसको भी ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, पहले से सुधार हुआ है। ये जो फैन है स्टूडियो मॉडल, इसके अंदर पहले प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने को मिलते थे, फाइबर बॉडी था, कभी कभार डैमेज होते थे, उसमें ऐसे कुछ प्रॉब्लम्स भी देखने को मिले हैं। उसके बाद कुछ नया मॉडल में सुधार किया है। तो आपको हम कुछ दिखाते, आप देख लो। तो आपको हम जो भी दिखा रहे हैं रियल है। पहले जो स्टूडियो मॉडल था उसका फैन का जो ब्लेड है ना, उसमें कुछ अलग ही था, तो अभी उसमें कुछ चेंज है। तो ऐसे जानकारी आपके साथ कोई शेयर नहीं करते हैं, तो आपके साथ हम जो रियल है वही शेयर कर रहे हैं, आप देख लो। तो कंपनी आपके लिए मॉडिफाई कर रहा है, उसमें जो प्रॉब्लम्स है ना उसको देख के ठीक कर रहे हैं। तो कंपनी चाहता है आपके लिए बढ़िया सा फैन मेक करे, दूसरे कंपनी ऐसे नहीं करते हैं। तो करते हैं तो आपको पता चलते हैं, तो इसमें किए हैं, मेरे को अच्छा लगा तो इसलिए हम शेयर किए हैं। तो जो रियल है आपके साथ शेयर कर रहे हैं, झूठ मूठ के कुछ भी जानकारी नहीं है। ये जो फैन है इसके अंदर पहले बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलते थे। बहुत ही अच्छे फैन है, बहुत ही महंगे है, बहुत ही स्टाइलिश है, आप बहुत ही अच्छे आपको देखने को मिलते हैं। इसके अंदर भी बढ़िया एक मैग्नेट फिटिंग की है।
इसमें बैरिंग फिटिंग्स भी बहुत ही अच्छे हैं। इसमें डबल बैरिंग ऊपर की ओर फिटिंग है। ऐसे कुछ महंगे मशीन के अंदर ऐसे बैरिंग फिटिंग्स होता है। कुछ ऐसे फैन है बैरिंग फिटिंग्स दो एक साथ कर देते हैं। इसमें गैप है, गैप होने के बाद क्या होता है, इसमें थोड़ा सा जायगा ज़्यादा लेता है। ज़्यादा गैप होंगे तो उसमें पकड़ भी बढ़िया होगा। बैरिंग का फिटिंग्स बहुत ही अच्छे बना है। देखिए पहले जो फैन था उसके बाहर वाला हिस्सा फाइबर का देखने को मिलते हैं। बाहर फाइबर होने की वजह से इसमें वाइब्रेशन ज़्यादा होते थे। वाइब्रेशन क्यों होता है हम वो भी आपको शेयर करते हैं। इसमें ब्लेड बाहर की ओर फिटिंग है, तो ऐसे फिटिंग होने पर इसमें क्या होता है, फाइबर के ऊपर ब्लेड इसमें खूब टच हो जाता है। कभी कभार ब्लेड का जो फिटिंग्स है ना कुछ आपको अलग देखने को मिलते हैं। ब्लेड को थोड़ा नीचे का लेके आया है, उसमें आपको जहाँ पे फिटिंग होता है ना ऊपर और फिटिंग होता है, फैन का जो डाना है ना उसको बैंड करके नीचे लेके आए ऐसे। तो ऐसे फिटिंग आपको देखने को मिलते हैं। तो ऐसे फिटिंग होने के बाद क्या होता है, फैन जब मूव करते हैं उसमें वाइब्रेशन होता है। वाइब्रेशन ज़्यादा होने की वजह से फाइबर डैमेज प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं। तो एक ओल्ड फैन के अंदर आपको ऐसे फिटिंग देखने को मिलते हैं। इसमें और एक प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं, इसमें एक कवर लगा हुआ है। वाइब्रेशन ज़्यादा होने की वजह से कवर भी टूट जाता है, तो साउंड करते हैं। तो ये डैमेज क्यों होता है, फैन का जो फिटिंग से सही नहीं होने की वजह से ऐसे प्रॉब्लम होते थे। तो कंपनी ने उसमें भी सुधार किया है। ब्लेड का जो फैन है उसको अंदर बैठाया है, एल्यूमिनियम का बॉडी बनाया है। तो ऐसे फिटिंग पहले फैन के अंदर देखने को मिलते थे स्टूडियो मॉडल में। आप भी जो मिलते हैं ना वो थोड़ा चेंज आपको देखने को मिलते हैं। इसमें बीच वाला जो फाइबर है ना कभी कभार अंदर टूट के बाहर गिर जाते थे। जो इसमें पीसीबी फिटिंग था वो भी कभी कभार गिर जाते थे बहुत ज़्यादा यूज़ करने पर। इसमें क्लीन नहीं करते हैं तो इसमें धूल जम जाते हैं, बढ़िया से पंखा घूमते नहीं है, थोड़ा बहुत वाइब्रेशन करते हैं। आपको भी ध्यान रखना है, ज़्यादा इसमें डस्ट भर जाए इसको क्लीन कर लेना है तो बढ़िया से चलेगा, कुछ भी प्रॉब्लम्स नहीं होंगे। तो आपको भी ध्यान रखना है। आप बढ़िया से फैन को यूज़ करना चाहते हो तो बढ़िया से उसको ध्यान रख के आपको चलाना है। वारंटी मिलते हैं तो आपको भी थोड़ा सावधानी बरतना है। फैन का जो फिटिंग्स है आप खुद देखो, इसमें क्या किया है, ब्लेड को थोड़ा ऐसे मूव करके लेके आए। जब ऐसे होता है ना उसमें क्या होता है, जब भी फैन चलेगा उसमें वाइब्रेशन होंगे। ये जो फिटिंग है सही नहीं है। तो उसके बाद कंपनी क्या किया आप खुद देखो। इसमें बॉडी कुछ अलग है, ऊपर और आपको स्क्रू नहीं है, इसमें काट करके बीच में इसमें एक फिटिंग्स अलग बनाया है। फैन बढ़िया से फिटिंग होंगे, अब बढ़िया से इसमें चलेंगे। तो पहले फैन का फिटिंग कुछ अलग था, अभी जो मिलता है ये अलग है। तो हमेशा आपको ऐसे फिटिंग वाला फैन को खरीदना है। ओल्ड मॉडल खरीदेंगे तो उसमें प्रॉब्लम देखने को मिलेंगे। जो भी प्रॉब्लम्स था आपके साथ शेयर किए। तो आप हमेशा बढ़िया एक फ़ैन को खरीदना चाहते हो तो थोड़ा देख के खरीदना। ओल्ड मॉडल ना खरीदे, नया मॉडल खरीदना। हमेशा शॉप से खरीदना, ऑनलाइन पर खरीदेंगे तो प्रॉब्लम देखने को मिलेंगे। तो आपको फिर भी लग रहा है ऑनलाइन पर खरीदना है, आप खुशी से खरीदो। आपका प्रॉब्लम्स है तो मेरे को जो जानकारी मिला था आपके साथ शेयर किए। ये जो फ़ैन है ये भी बहुत ही अच्छे है, इसमें आपको 2 साल का वारंटी मिलते हैं। तो मैंने सब कुछ जानकारी मैंने दिए हैं। तो फ़ैन के बारे में मेरे को ज़्यादा जानकारी नहीं है, मैं पावर टूल्स रिपेयर करता हूँ उसी के बारे में जानकारी होता है। तो डिटेल्स आपको देखना है, जो भी फ़ैन के बारे में डिटेल्स वीडियो देते हैं उसी का वीडियो देख लेना तो आपको जानकारी मिल जाएंगे। नहीं तो आप कंपनी का एक साइट होता है वहाँ पे जाके भी आप उसके बारे में डिटेल्स जानकारी देख सकते हो। इसके अंदर भी आपको ऐसे ही मैग्नेट फिटिंग देखने को मिलते हैं, बढ़िया फिटिंग्स देखने को मिलते हैं। अब बढ़िया सा फैन भी होता है। तो तीनों मॉडल्स के अंदर सेम फिटिंग देखने को मिलते हैं, बैरिंग फिटिंग सेम होता है। आपको एक बढ़िया सा BLDC फ़ैन खरीदना है तो आप तीनों मॉडल्स ले सकते हो। आप दूसरे कुछ कंपनी का फ़ैन खरीद रहे हो तो ऐसे फिटिंग होंगे तो आप खरीद सकते हो। तो आपको जो भी अच्छा लगता है आप खरीद सकते हो। मेरे को जो भी रियल जानकारी मिला आपके साथ शेयर किया, आपको जो भी पसंद है आप खरीद सकते हो।